आगरा में सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत तेजी के साथ वायरल हो रहा है, जिसमें स्कूल के शिक्षक क्लास में सो रहे हैं और बच्चे उनके जागने के बाद पढ़ाई करने का इंतजार कर रहे हैं। यह वीडियो आगरा के ब्लॉक बिजपुरी के प्राथमिक विद्यालय नागला भूरिया ग्राम पंचायत बरारा का बताया जा रहा है। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि बच्चे शिक्षक के जागने का इंतजार कर रहे हैं, उसके बाद पढ़ाई की जाएगी। वही वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि क्लास में शिक्षक के साथ शिक्षिका भी मौजूद है और वह भी बच्चों को नहीं पढ़ा रही। वीडियो देखने के बाद यह कह सकते हैं कि योगी सरकार में शिक्षक आराम परस्त हो गए हैं। मोटी तनख्वाह लेने वाले शिक्षक योगी सरकार के सपनों को पलीता लगाते हुए साफ देखे जा सकते हैं। देखो बच्चा सो रहे हैं, मार साहब सो रहे हैं, देखो नहीं पंडित जी सो रहे हैं, देखो बच्चे ने पढ़ा जाएगा। ठीक है प्रधान, हाँ बच्चा ये पढ़ा रहे हैं, मार साहब सो रहे हैं। देखो बच्चा सो रहे हैं, मार साहब सो रहे हैं, देखो नहीं पंडित जी सो रहे हैं, देखो बच्चे ने पढ़ा जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट नेशन 1।